ये ऑर्डर है शॉटगन कार्चर प्रेशर वॉशर के लिए। लेकिन आपका जो है वो प्रेशर वॉशर का जो पाइप है उसकी नोज़ल जो है सही होनी चाहिए, कोई डैमेज कोई टूट फूट उसमें ना हो और जंग आलूदा ना हो सकता है अगर इस तरह हो तो फिर उसमें पानी लीक हो सकता है के नोज़ल से। और कट पिन वाला जो होता है कार्चर का वो वाला पाइप होता है। ये दराज की गाइडलाइन के मुताबिक मैं इसको पैक करता हूँ। 18 अगस्त 2026 ओरियन इंजीनियरिंग कंपनी कराची है इसके शिपिंग अवेलेबल।